मेरे प्यारे जमजम, ये हरियाली तो कुछ भी नहीं है, ये यहाँ का खाना तो कुछ भी नहीं है। जिस जगह पर तुम जा रहे हो ना, वहाँ इतने मज़े मज़े की चीज़ें हैं, और वो इस पूरी कायनात की सबसे खूबसूरत तरीन जगह है। जब मैं जन्नत में आऊँगा ना, मैं तुम दोनों को आवाज़ दूँगा, तो तुम दोनों मेरी तरफ दौड़े चले आना। ठीक है? ठीक है मेरे प्यारे जमजम। क्योंकि जब हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम सफ़ा मरवा की पहाड़ी के दरमियान तड़प रहे थे और रो रहे थे ना, तो उस वक्त उन्हें जमजम ने सैराब किया था, और तुम्हारा नाम भी जमजम है।